आज हमें रिसीव हुआ ये पार्सल। इसको हमने 1 हफ्ते पहले ही बुक किया था। ये आज हमको मिला है, तो हम इसको अनबॉक्सिंग करके देखते हैं। तो ये देखिए, हमने फैब्रिक बुक किया था। इसको हमने गोल्डन कलर में बुक किया था, बट ये पर्पल कलर में आया है। ये भी मुझे अच्छा लग रहा है। और ये हमने ऑर्गेन्जा फैब्रिक मंगाया था। ये हमारा 3 मीटर है और पर्पल कलर जो है ये हमारा 5 मीटर है। तो फर्स्ट टाइम हमने फैब्रिक बुक किया था ऑनलाइन। आप लोग को ये कैसा लगा? मैं इसका जो भी बनाऊंगी मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूंगी। आपको कौन सा फैब्रिक ज़्यादा अच्छा लगा मुझे कमेंट करिए। मेरे वीडियो को लाइक करिए।